Good morning, students. Today we are proceeding our ongoing chapter, that is magnetic field to current. Right now, today's topic is force on a current carrying conductor in a uniform magnetic field. There is a wire or a conductor which is carrying current, and we place this wire in a uniform magnetic field. So what will be the force on that conductor? But before going to this topic, we should remember two topics. We already gone through these topics, but we should revise it. Now first is Fleming's left hand rule. This is FBI rule, right? The thumb, forefinger and our center finger should be perpendicular to each other, right? First, the thumb, forefinger and center finger perpendicular to each other. The thumb will indicate the force experienced by the conductor if forefinger in the direction of magnetic field and center finger is in the direction of electric current, right? Second thing, we should remember the force on a moving charge in uniform electric field and magnetic field. Most of the cases, the force experienced by the moving charge in uniform magnetic field, that is Lorentz force. Now we are going to our today's topic. Consider a magnetic field which is uniform. You can see the magnetic lines are parallel to each other. It means magnetic field is uniform. A conductor is placed in magnetic field and it is making an angle theta with magnetic field, right? So this is the conductor. The length of the conductor is L, area of cross section is A. It means volume of the conductor is A into L, right? Now, we take a small element DL of the conductor, right? Now, the conductor is full of free electrons, right? One of the free electron we are showing here of negatively charged electron. It is moving inside the conductor. Now it is drifting towards this direction. This is the direction of drift velocity. Now if electrons are moving in this direction, it means current will produce in opposite direction, right? Now the direction of current is opposite to the direction of drift velocity, right? Now each electron is moving individually in the magnetic field. It means charged particle is moving in uniform magnetic field, so it will experience the Lorentz force, right? This is the Lorentz force. If each electron experiencing the force, it means whole conductor will experience the force, right? Now force experienced by the electron is F is equal to minus E. Minus E kyun aaya? Kyunki Q equal to minus E hai for the electron. Vd cross B, right? Now the electron density of this conductor is small n, right? Electron density ka matlab hota hai number of free electron per unit volume. To iske andar total number of free electrons kitne hoge? Small n into A into dl. Hum ye chota sa portion consider kar rahe hain, bas itna chota sa portion. To iska volume kitna hoga? A into dl. तो इसके अंदर टोटल नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन हो गए n इंटू ए इंटू डी, राइट? नाउ फोर्स एक्सपीरियंस बाय दिस एलिमेंट. अब हर इलेक्ट्रॉन पे इतना फोर्स लग रहा है, टोटल इलेक्ट्रॉन इतने हैं, इसका मतलब छोटे से पोर्शन पे जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा? नंबर ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन इंटू फोर्स एक्सपीरियंस बाय द वन इलेक्ट्रॉन. तो टोटल आ गया आपका माइनस एन ई ए वी डी डी एल क्रॉस बी. अब ये क्या चीज है? एन ई ए वी डी का मतलब होता है करंट, तो हम इसे लिख सकते हैं आई
dl cross b. तो दिस इज द फोर्स एक्सपीरियंस बाय दिस स्मॉल एलिमेंट. अब मुझे पूरे का निकालना है, पूरी वायर का, तो हम क्या करेंगे, वी विल इंटीग्रेट इट, राइट. तो ये आ गया f इक्वल टू इंटीग्रेशन df, और हम उसकी वैल्यू रखेंगे तो हमारे पास आ जाएगा f इज इक्वल टू आई एल क्रॉस बी. इसका मतलब फोर्स की डायरेक्शन करंट एलिमेंट डिसाइड करता है. करंट एलिमेंट का मतलब होता है I into L, ठीक है ना. तो दिस इज द फोर्स. अब हम यहाँ पे फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगाते हैं. स्ट्रेच योर फोर फिंगर, सेंटर फिंगर एंड थंब. अब आप देखेंगे अगर मैग्नेटिक फील्ड फोर फिंगर की डायरेक्शन में रहे, सेंटर फिंगर करंट की डायरेक्शन में रहे, तो फोर्स की डायरेक्शन क्या हो सकती है. तो हम इस तरीके से फोर्स की डायरेक्शन फाइंड आउट करते हैं, ठीक है. इसी वेक्टर फॉर्म को हम मैग्नीट्यूड के टर्म में लिख सकते हैं आई एल बी साइन थीटा. ये थीटा क्या है, एंगल बिटवीन आई एल एंड बी. आई एल की डायरेक्शन है ये वाली, बी की डायरेक्शन है ये वाली. तो दिस इज द साइन थीटा, राइट. नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर इज फोर्स बिटवीन टू पैरेलल टू इनफाइनेटली लॉन्ग करंट कैरिंग कंडक्टर्स. अब आप देख रहे हैं एक ये वायर है, इनफाइनेट लेंथ की है, इसमें करंट आई वन जा रही है, दूसरे में करंट है आई टू, दोनों के बीच की डिस्टेंस आर मान लेते हैं. अब देखिए जब इसमें करंट फ्लो होगी तो इसकी सराउंडिंग में मैग्नेटिक फील्ड आएगा, ठीक है. वो मैग्नेटिक फील्ड यहां तक भी जाएगा. इसका मतलब ये वायर पहली वाली वायर के मैग्नेटिक फील्ड में आ गई, और वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अगर आप देखें तो किधर को होगी, इनवर्ड. कैसे निकालेंगे, राइट हैंड थंब रूल से. आई वन की डायरेक्शन में आप अपना राइट थंब रखो और कर्ल बनाओ फिंगर का, तो फिंगर किधर को जा रही, इनवर्ड डायरेक्शन में. तो मैग्नेटिक फील्ड ड्यू टू फर्स्ट वायर हो गया बी वन. अब क्योंकि ये जो सेकेंड वायर है वो मैग्नेटिक फील्ड में आ गई, तो इस पे एक फोर्स लगने लगेगा. अभी पिछले टॉपिक में हमने देखा उस फोर्स की वैल्यू क्या होगी, आई एल टू क्रॉस बी वन, और उसकी डायरेक्शन आएगी ये वाली लेफ्ट हैंड साइड डायरेक्शन, ठीक है. ये फोर्स आ गया, ये फोर्स है फोर्स ऑन टू ड्यू टू वन. लेकिन सेकेंड वायर पे भी तो करंट है, इसके अराउंड भी तो मैग्नेटिक फील्ड आएगा, और उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड पहली वायर पे आएगा वो आउटवर्ड डायरेक्शन में आएगा. हम क्या करेंगे, पहले इसका फोर्स कैलकुलेट कर रहे हैं. अब यहाँ पे पहले B1 की वैल्यू देखिए, B1 पॉइंट I1 करंट से R डिस्टेंस पे, तो मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ कितनी आ जाएगी, म्यू नॉट बाई टू पाई I1 बाई R. ये हमने कहाँ पढ़ा था, बायो सेबर्स लॉ. अब फोर्स लगेगा दूसरी वायर पे F21, वो कितना होगा, म्यू नॉट बाई टू पाई आई वन बाई आर. ये B की वन की वैल्यू, B1 करंट इनटू लेंथ. अब करंट कितनी है सेकंड वायर पे, I2 इनटू इट्स लेंथ L साइन थीटा. और साइन थीटा की वैल्यू कितनी होगी, 90 डिग्री. क्यों, क्योंकि करंट है अप आउट अपवर्ड डायरेक्शन में और मैग्नेटिक फील्ड है इनवर्ड, तो दोनों के बीच का एंगल हो गया 90 डिग्री, ठीक. अब साइन 90 की वैल्यू 1 होती है तो हमारे पास फोर्स आ गया ये, ठीक है ना, साइन 90 की जगह 1. अब अगर हम इस फोर्स की डायरेक्शन को देखें तो ये किधर को आया, लेफ्ट हैंड की डायरेक्शन, ठीक है. अब आप दूसरे को देखें, यहां पे मैग्नेटिक फील्ड है आउटवर्ड, ये मैग्नेटिक फील्ड किसका है, सेकंड वायर, क्योंकि अब ये वायर भी मैग्नेटिक फील्ड में आ गई है तो इस पे भी फोर्स लगेगा. फोर्स की डायरेक्शन कैसे मेजर, कैसे फाइंड आउट करेंगे, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से. तो ये आई राइट वर्ड डायरेक्शन. अब हम इसकी वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, एफ वन टू फोर्स ऑन वन ड्यू टू टू. पहले मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड बी टू किसका है, सेकेंड वायर का. इस पॉइंट की डिस्टेंस दूसरी वाली वायर से कितनी है, आर, तो मैग्नेटिक फील्ड हो गया म्यू नॉट आई टू डिवाइडेड बाई टू पाई आर, ठीक है. ये फॉर्मूला आया है बायो सेबर्स. अब हम फोर्स कैलकुलेट करें तो फोर्स आ गया म्यू नॉट आई टू डिवाइडेड बाई टू पाई आर. ये मैग्नेटिक फील्ड कौन सा है, बी टू आई वन एल साइन 90, ठीक है.
ये आई वन एल क्यों आया, क्योंकि इस वायर पे हम फोर्स निकाल रहे हैं, ठीक है, साइन 90 की वैल्यू 1, तो कैलकुलेट करके देखें फोर्स आ गया ये, ठीक है। इसका मतलब कि दोनों फोर्सेज इक्वल है, पहली वायर दूसरे पे भी उतना ही फोर्स लगाएगी जितना कि दूसरा पहली पे लगाएगी, अगर दोनों की लेंथ सेम हुई तो, ठीक है। अब हम यहां पे देख रहे हैं दोनों फोर्सेज इक्वल है, ठीक है, तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रही, ठीक है। फोर्स पर यूनिट लेंथ निकालना हो तो इसे लेंथ से डिवाइड कर दो, तो आपके पास फोर्स पर यूनिट लेंथ आ गई म्यू नॉट बाई 2 पाई आई वन आई टू डिवाइडेड बाई आर। अब अगर वायर्स जो है पैरेलल है और करंट सेम डायरेक्शन में पास हो रही तो फोर्स कैसा लगा दोनों के बीच में, अट्रैक्शन, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। लेकिन अगर ये पैरेलल हो और करंट एंटी पैरेलल पास हो रही तो फोर्स की डायरेक्शन देखिए कैसी हो गई, रिपल्सिव फोर्स। इसका मतलब जब दो पैरेलल वायर में एंटी पैरेलल डायरेक्शन में करंट जाती है तो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, लेकिन दोनों केसेस में जो फोर्स का मैग्नीट्यूड आएगा वो एक जैसा आएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम एम्पियर की डेफिनेशन कैलकुलेट करते हैं, कौन से फॉर्मूले से, ये जो फॉर्मूला हमारे पास आया, ठीक है, एम्पियर की डेफिनेशन यहाँ से लेंगे। देखिए ये है आपके पास फॉर्मूला F बाई एल इज इक्वल टू म्यू नॉट बाई 2 पाई आई वन आई टू डिवाइडेड बाई आर। अगर मैं आई वन को 1 कर दूं, आई टू को 1 कर दूं और आर को भी 1 कर दूं तो फोर्स पर यूनिट लेंथ की वैल्यू क्या हो जाएगी, म्यू नॉट बाई 2 पाई। तो हम कह सकते हैं कि 1 एम्पियर इज दैट करंट विच पास्ड इन टू पैरेलल कंडक्टर्स, दोनों वायर में 1 यूनिट की करंट पास हो रही, दोनों के बीच की डिस्टेंस है 1 मीटर, ठीक है ना, तो दोनों के बीच में जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, 2 × 10⁻⁷ न्यूटन। तो दोनों पैरेलल वायर्स के बीच की डिस्टेंस 1 मीटर होनी चाहिए, करंट दोनों में 1 एम्पियर होना चाहिए, तो जो फोर्स लगेगा वो 2 × 10⁻⁷ लगेगा। अब ये वैल्यू कहाँ से आई, ये वाली जो वैल्यू है एक्चुअल में म्यू नॉट बाई 4 पाई की वैल्यू होती है, वहीं से ये वैल्यू कैलकुलेट की गई, ठीक है। तो ये फोर्स जो है वो अट्रैक्शन का भी हो सकता है, रिपल्सन का भी हो सकता है। अट्रैक्शन का तब होगा जब दोनों में सेम डायरेक्शन में करंट पास होगी, और अगर अपोजिट डायरेक्शन में करंट पास हो रही है दो पैरेलल वायर में तो फोर्स जाएगा रिपल्सन, ठीक। अब हम देखते हैं कि हम पैरेलल वायर्स की जो करंट्स हैं और पैरेलल वायर्स में जो करंट पास हो रही है उसका मैग्नेटिक फील्ड किस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है। देखिए पहले में आपके पास दोनों करंट जो हैं वो सेम डायरेक्शन में पास हो रही है, तो अगर पहली वायर का हम मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखें, ये टॉप व्यू दिखा रहे हैं हम आपको, ऊपर से जो देखा जाता है, तो आप राइट हैंड थंब रूल से देखेंगे कि राइट हैंड लो थंब लो और कर्ल बना लो, तो राइट हैंड की थंब की डायरेक्शन में करंट हो तो कर्ल जो है वो आ जाता हमारा एंटी क्लॉकवाइज। सेम चीज दूसरी वायर पे भी, अगर हम करंट की डायरेक्शन को थंब की डायरेक्शन लें तो कर्ल बनाए तो वो भी कैसा आ जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज। इसका मतलब यहाँ पे ये जो करंट्स है वो मैग्नेटिक फील्ड है जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपको दिखेगी। अब दूसरी वायर पे, दूसरे केस में देखें, पहली वायर पे करंट अपवर्ड डायरेक्शन में जा रही है, अब अगर आप थंब रखते हैं अपवर्ड डायरेक्शन में तो आपके पास जो कर्ल बनेगा वो एंटी क्लॉकवाइज बनेगा, लेकिन सेकंड वायर में करंट डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो आप थंब आपको डाउनवर्ड डायरेक्शन में करना पड़ेगा, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसा आएगा, क्लॉकवाइज। इस तरीके से दो पैरेलल वायर्स में जब करंट पास होती है तो मैग्नेटिक फील्ड को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच।